अभी सुमित कुमार टोकन नंबर 30 गांव की तरफ सतनाम था किसके तो की तरफ नहला की तरफ से आज अगर मेरा वीर जितने ही बात सुनता सरदार साहब जी वेट करवा लिए जल्दी करवाइयो मैच सेंटर कर लो मेरे सेंटर वाइट वाला सेंटर कर लो लाइनिंग वाला पट्टी सेंटर कर लो आगे कर लो भाई जॉनियर आगे कर थोड़ा और अगला भाई सतनाम टोकन नंबर 27 से सुखबीर साथ अपने सेंटर चौके वाइट वाली पट्टी कर ला प्रधान जी सतनाम टोकन नंबर 27 से सुखबीर साथ ने तैयार करवाए अगला मैच के हाँ सतनाम 27 से सुखबीर साथ तैयार हो भाई बाहर आ लो फालतू बंदे भी बाहर हो लिए भाई जी बेनती है बाहर हो लिए फालतू बंदे जितने भी हैं सारे कोई देखने के लिए आए हैं किसी को दिख नहीं रहा बैठ जाओ और चलते फिरते रहो भाई जल्दी करवानो चंडी की तरफ देखो भाई दोनों ड्राइवर टोकन 7 के साथ है टोकन नंबर 27 सतनाम अपने भाई उप चेक करवा लो अपने भाई राकेश गया उसके साथ गया अरमान अगर आपको कोई दिक्कत तो आप भी अपना चेक करवाइए साथ चले जाइए बोलते ना भाई जिस जगह तो बोलते ठीक से नहीं मैच बंद करवाइयो भाई जगह खुदी दो तरफ ठीक से नहीं मैच बंद करवाइयो ये